अब ये चलाएगा। अगर गाड़ी तुम कंपनी से आए हो क्या? तोड़ दे सही है एक दो। नहीं तो टूटी गाड़ी टकराई थी। किसकी आई थी गाड़ी? यहाँ पर खड़ी करी थी, इन्हीं की आई थी। उसी के पांडे के रिश्तेदार ही थे। अच्छा, पांडे का रिश्तेदार ही है ना। उसी का मतलब वही का है ये। तो बात कर रहा हूँ, यही गाड़ी खड़ी करी थी तो पीछे टकराई थी उसको।
बल्ले नहीं उठाने पड़ते बल्ली बस की नहीं है।